5 से 6 काली मिर्च। दूसरा काढ़ा बनाएंगे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद इंशाल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ सर्दी की छोटी सी एक ड्रिंक लेकर आई हूँ, बड़ी अच्छी, जो आपको नज़ला जुकाम हो जाए उसमें बड़ा अच्छा काम आती है। ये आपको दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप ज़रूर ट्राई करके इसको मेरे को बताएं कि आपको कैसा लगा है। चलिए इसको बनाते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। काढ़ा, इसके लिए हमने लिया है कूटी हुई हल्दी और कूटा हुआ थोड़ा सा अदरक और काली मिर्चें। ये हल्का सा जुकाम वगैरह के लिए बेहतर रहता है। जुकाम में दवाई नहीं लेनी चाहिए 2-3 दिन तक। ये काढ़ा पी लें तो बहुत रिलीफ मिलता है। 1 मग पानी लेंगे, इसमें डालेंगे थोड़ी सी कूटी हुई हल्दी, कूटा हुआ अदरक, 5 से 6 काली मिर्च। अब इसको हम अच्छे से जूस निकल जाए तब तक इसको 2 से 3 मिनट तक पकाएंगे। इतना पीस हल्दी लेना है, इससे भी कम, और इससे भी छोटा अदरक का टुकड़ा लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है। सर्दी जुकाम में बहुत बेहतर रहता है ये। हम जब हल्का सा जुकाम होता है तो हम इसी को काढ़ा बनाकर पीते हैं, बहुत रिलीफ मिलता है। अदरक तो सबको पता है कि कितना हर चीज़ में फ़ायदेमंद होता है, और हल्दी भी एंटीसेप्टिक गुण होते हैं हल्दी के अंदर भी। ये हमारे ब्लड को भी पतला रखने में मदद करती है। 2 से 3 मिनट तक हम इसको पकाएंगे, ज़्यादा नहीं पकाएंगे। ये सर्दी के मौसम में कच्ची हल्दी मिलती है, ये और ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। 3 से 4 महीने आराम से मार्केट में सब्जी की दुकानों से ही मिल जाती है कच्ची हल्दी। इसका ज़्यादा फ़ायदा होता है। अगर ये ना मिले तो आप वैसी काट वाली अपनी हल्दी मंगा कर भी यूज़ कर सकते हैं, उसमें से छोटा सा टुकड़ा, या फिर आपके घर में अपनी ही लेकर पिसवाई हुई हल्दी हो तो उसको यूज़ करें। रेडीमेड हल्दी का कोई भरोसा नहीं होता, क्या मिल रहा है, या किसी बहुत अच्छे ब्रांड का ख़रीदें आप। हमारा काढ़ा तैयार हो गया है। अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे हम, थोड़ा सा नमक, ब्लैक सॉल्ट यानी कि ये डाल रहे हैं। अब हम इसके बाद दूसरा काढ़ा बनाएंगे। 1/4 स्पून हम डालेंगे इसमें सौंफ, और इसमें 1 बड़ी इलायची, 1 छोटी इलायची, दालचीनी का टुकड़ा, 1 लौंग, 5 काली मिर्च, 1 तेज पत्ता, और हम डालेंगे इसमें, अगर आपके पास सौंठ पाउडर हो तो वो डालें। जिंजर डालेंगे थोड़ा सा कूटा हुआ, ज़्यादा नहीं डालेंगे। और थोड़ा सा इसमें आप ये हल्दी का टुकड़ा डाला है मैंने। हल्का फीवर भी हो और गला ख़राब हो, जुकाम हो, सबके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ये ज़रूर बनाकर पिए। आजकल पता है कोविड के जब से शुरू हुआ था तब आज लोग कितना परेशान हैं। यही आजकल सबके घर में नज़ला जुकाम बुखार की शिकायत रहती है। और इसमें डालेंगे ब्लैक सॉल्ट थोड़ा सा, चुटकी भर। अब इसको हम स्ट्रेनर की मदद से लीजिए। माशाल्लाह से हमारे काढ़े बनकर तैयार हो गए हैं। आप भी ज़रूर ट्राई करें और ज़रूर कमेंट बॉक्स में मैसेज करें कि आपको कैसा लगा है। प्लीज़ अगर ये वीडियो अच्छा लगे लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, हमको सपोर्ट करें। आपका सपोर्ट का हमें इंतज़ार रहता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।